गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज हम फिर से रीडिंग करेंगे साउंड ऑफ यू की। तो करें स्टार्ट हम रीडिंग। पी यू पी पप, जे जू जी जग, एम यू जी मग, सी यू बी कप, आर यू बी रब, टी यू बी टब, एच यू जी हग। ऊपर क्या है? राइट द मिसिंग लेटर। हम कर रहे हैं साउंड ऑफ यू। तो इन सभी में क्या मिसिंग है? यू। तो इन सभी में हम यू डालकर पढ़ते हैं, क्या बन रहा है? बी यू एस बस, टी यू बी टब, जी यू एन गन, सी यू पी कप, आर यू एन रन, आर यू बी रब, बी यू एन बन, सी यू टी कट। तो आप सभी स्टूडेंट्स ने साउंड ऑफ यू की अच्छे से रीडिंग करनी है। ओके बेटा, बाय।